हाँ सा आओ ओ अरे राम सा तो जैन किसान देखियो और मन तो मारो मन करो खुश है और मन पूरा विश्वास है कि जैन ए गांव का लोग मारो स्वागत कर रहे हैं और अब तो हेत प्रेम बता रहा है पी जाबो ए जो मन टोपी पहरे मारो चुनाव चिन्ह है टोपी आ तो कांड अपार तो मन पहरे है सरपंच बन्यो पहली सो बंदो सॉलिड है वातो करे ए तो बार मन पहरे हो पच फिक्स भैया बस थाने पहरा आराम पैर बोल जो ए नहीं मारो जो को होते धन्यवाद सा और मैं आई थांगो इच्छा है ऐसा कि एनी मारो जो स्वागत करियो इको मन घणी खुशी हुई है और फिक्स अब मारो विश्वास है वो महादेव बाबा लकीर है लोई लकीर आंगे 3 गुलगी है महादेव हमारी के जीते लो तो रविंद्र ना आती आ सोली टगी है नो राम राम साहब मारो देखो सौभाग्य आज इतो मिलियो है मने कि थे लोग है जो को मने आज याद करियो और अपन आजकल देखो गांव में होना कि अन्य सरपंच है जो को मारा बुढ़ा माइत है माँ बाप है जो को मन खड़ो करियो है और कियो है कि भाई अब के नहीं है हिम्मत कर देख ले अपन देगा कि आप आपने जनता की सेवा ही करी ई खातिर मारो विचार तो कोई है कि था सब लोगों को आशीर्वाद रियो तो अब के बंदो सरपंच बन जासी कहीं मैं तो वही विचार कर और थाके मुंडा आ गए आज थाको बैठो हूँ और मैं आयो हूँ जो थाने कोई निवेदन है कि अब के टेग राख दीजियो बाकी बंधन सरपंच बनाई दियो 16% लोरी लिकीर करते हूँ मैं थाके सब काम फोकट में और मैं आज ई ग्राम सभा के मायने थाके मुंडा के एन को भाषण चपकाऊंगा कि थे बिन हूं और सरपंच गई मन बनाओ कलेक्टर कहीं समझा मन समझा ले थाने कहीं छावे और कहीं नहीं छावे थाने छावे सब फोकट में और थाका लगना कि मन सब ध्यान है थे खार मुंड मुंडू जैन को कहीं ई कदर मैं थाके सगला काम फोकट में करूं और फोकट में करूं जन थे मन जीता हो क्यों मैं कहीं घर लगाऊं थाका ही पिया था कोई ग्राम पंचायत और था कोई विकास को काम मैं कहीं धन साथी मत ले जाऊं मन गए मार बाजी लगानो है नहीं मैं बस आई होची कि जनता को पियो जनता में खर्च करनो है और अब की बात तो मारो तो विचार वही हो कि अब के नहीं है तो मूंग बावा पर अब के कहीं है मूंगा के तो दीवी में लापो और करूंगा जनता की सेवा ई खातिर टेक राख जो था कोई बैठू और अब के पंचायत के मायने आप अभी रूट नो सोई जाए ना जड़ा कह रहे कि भाई साहब सरपंच तो बन जाओ पर 3 का चले 4,500 और ये लोग 2 साल के मायने फॉर्च्यूनर कैन ले रहे जड़ ई बंधन बढ़ाओ आपा बताओ कैन ले रहे हो फॉर्च्यूनर मारो पहली जगह सरपंच आ बे कि मैं आ नहीं कहूं कि भाई विकास नहीं कर रहे हो पर मारो कोई कहनो है बंधन जिताए दो हड़का डामर की है लेकिन तुड़ाए दे और बनाए दे कांच की ठेंग दिन फिर बोर जो बग और जो बाल मुंड देख जो 1 का 2 दी की तने ई बार क्या भाई बार गणजरा सिद्ध करे बाजी मोटरसाइकिल लेवो आपा की कार सड़का महीने दूजोड़ा की देख और थे ओत लीजियो हां बंदा की दियोड़ी है तने मारी 5 साल की जगी सरकार है भी कमाई ने मारी माता बहना ने कोई प्रकार की टेंशन नहीं है कहवे कि चूल्हा में फूंक दे आगे फूटे धुआं हवा दी एन का तो कुमारन के चूल्हा है तो बनाना कि मैं माइन ऑटोमेटिक पंखो लाग्यो डाई और थाने काम मत जाबो को तो काम करने को मैं जानू को नहीं क्यों बंधन ते जिताओ सरपंच बनाए दो 5 साल तानी जिम्मेदारी लो सबके घर में दान की बोरी निकाल दे राशन को तो मिले जो मिले थाने देता ला 25-30 किला अपन दे 50 किला कटो कितना दिनों 15 दिनों और करनो की नहीं है पट्टे खाड़ो और पट्टे बस मैं आपको मारा काल के महीने थाने ओए कहूं जीताए दो बस थाके विकास की गंगा गई विकास का टैंकर उड़ाए दे अब 2-4 दिन पहले मैं बस स्टैंड में गयो जब लोग मन गयो कि गांव में हड़का नहीं रही जन आपने गांव को कोई विकास नहीं है जन री बात मैं पे लोगों ने सड़का वाला लोगों ने मैं के वो चाहूं कि थाके गांव के मायने सड़क की बात करो तो मैं ठेठ पूरे रिंग रोड को पूरी उठौला और ठेठ रास के मायने को थाके पूरे आवेलो जको ठेठ आवेलो कुड़की ओरिया सेवरिया घूमरिया बक्तापुरा मानपुरा है तो ठेठ लंबे हजार नेबुला में और थाको मैं वादो करूं और
रोड़ा की तो बात करो ही मत, गलियां में कांच बिड़ा दे, कांच बंदा को वादो है थाने मारी जिद्दी बूढ़ा और बड्डेरा माई माँ बाप हो थाने सब ने कोई कहनो है ताकि पेंशन रुकियोड़ी है सब चालू कराए दे, एक बंदा सरपंच तो बनाओ और मैं और ताकू वादो करूं ताका 20 साल का बडेरा आनी पहली वाला 20 मीडियम बडेरा की पेंसिल मैं स्टार्ट कराए दूं, जलमता टापर की पेंसिल में दान दिलाए दूं और थाको पक्को और रविंद्रनाथ थाको वादो करे। देखो साहब विकास की बात है तो विकास अबार मूंगी वालों घणो है और लोग के मूंगी वाला मायने मोटो मोटो ज्यादा मूंग हो गई है थाकी चिंटाई मायने तेल बी की बात मैं करूं तो थाने क्यों सा कि थाके जति ग्राम पंचायत के मायने गांव आयोड़ा है ते गांव का सब जताई प्याऊ है कि प्याऊ के मायने एक एक फुट में पेट्रोल की लगाऊं, बंदा वो नाम ले लीजियो फिंगरप्रिंट लगावा की जरूरत कौन पड़े, आराम ता गाड़ी में सब तो मावे पत्ती टंकिया फुल भर जो पेट्रोल अब तो मारो वादो है ताको मारा जितना युवा शक्ति है मैंने हाथ जोड़ कहनो है कि वोट आपने गिरानो है देनो है कैसा री बात के सब कहे के सरपंच आए को तो घर करी आपा सॉलिड एरिया आपा घर नहीं करा थाको विकास करावा आपनो चुनाव चिन्ह तो थाने ध्यान है और नी ध्यान है तो बंदो कह रही है आपनो चुनाव चिन्ह है टोपी ते तो पहन रही हो मन है जीते बस पहनूंगा थाने आराम पहन जो कैसा री बात के मैं थाने कोई झूठो जासू नहीं दूं ठेका लो जी आपनी आदत ही कोनी केवा जो सत्य केवा जो मुद्दा के केवा क्यों के मन का धन को छाती में भेड़ो कर ले जानो है लोग कह रहे कि सरपंच बनता है जेसीबी ले लेवे डंपर ले लेवे कार ले लेवे फॉर्च्यूनर ले लेवे बंदो कहवे पहले की नहीं करा 10 बीघा प्लॉट लेवा प्योर के महीना अपने आराम कैसा बंगला की मन में घणी आवे सरपंच बनिया बस आराम बना मारा हार ला जो को मारे हाथ कार्यकर्ता रहवे कार्यकर्ता मन कियो क्या भैसा एक सरपंच में घना खड़ा है यो पर आले का जगह छोरा है युवा साथी है मैंने सबने 100 गणा है जो पी की मैं थाने गारंटी लूं कि खर्चों तो रविंद्रनाथ लारे जावे कोनी और शाम का 8 बजे गांव के माइन गाड़ी आ जाए 10 बजे बीचे बीचे ले लीजियो किसी ब्रांड लेनी है आराम नमकीन खाते के हाथे भाई साहब वोट अपने देनो है। देखो साहब के पहली जो को सरपंच बनता बेने मिलता 2 दिन 48 घंटा में मैंने ताको चुनाव को करो प्रचार और जीतनु है तो सा मैं जो को चुनाव आयो वो बात करी फोन लगाई और मैं कियो सा के मन देवो 10 दिन क्यों के रविंद्रनाथ करो एरियो अब के जनता का वोट पूरा आपन पक्ष के मायने इकतर मैं लिया बेका 10 दिन अब 10 दिन लिया तो मारा जता युवा साथी है और मारा जगह प्रचारक है बे कार्यकर्ता ने मारो हाथ जोड़ के है कि बीरा मारी देखो अति ऊट है और थे जो गरम पेल के मैं देखियो सा पेल के जगह सरपंच का चुनाव या बैंक मायने यारो तो गणो ही हो बन कहीं कि पेल के डोगरियन गरम में उठा ले रहेगा आपने एडो काम नहीं करनो है यारो को मौसम है हाड का कड़ा पड़ियोड़ा है टूट का मत आ जाना गलम कब आ जाली आपने एडी सरपंच की काम कोना वेली कहीं है कि सरपंच की 5 साल है मुंडा के सबको विकास करनो है इकाते थाने कोई कहनो है कि आराम बोलेरो लगाईड़ी 10 दिन प्रचार है पिकमार बोलेरो गाड़ियां जती आवेली सब चलेली तेल अपन ही बनावला जीते बस भी दे देवा तेल की टेंशन नहीं पहले घर घर भराई लो बस आराम जीतबो ताकि मैं कहूं पे प्याऊ मत डीजल की पेट्रोल की टूटिया है आराम ले लीजियो नाम ले लीजियो बंदा को बस सब काम फोकट में ठीक सा इस सभा की अटई में जो को समाप्त करूं और थाने हाथ जोड़ और आई विनती है कि ते भले मन जीतो और भले मत जीतो पर मारो तो कोई कहनो है कि सरपंच थाको 5 साल तो भविष्य है और ये भविष्य चुनवा खातर थाके कने एक ही मौका आयो है तो ई मौका ने आराम थाने जो को काम में लेनो है और सरपंच को चुनाव है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्यों 5 साल थाने पचकाई है कि रुआने ला ई खातर आराम आपने जको 85 थाको मन में भयो है कि भाई वो अपन काम कराई ई काम खातर अपन इन्हें सरपंच बनानो है और एक बात की मैं थाने और कह दूं कि अब के 2020 में तो बंदो फिक्स है कैसा तो राम सा थाने जब छोको लगी वीडियो तो इन बढ़िया लाइक कर दीजिए और चैनल में कर दीजिए सब्सक्राइब और एन का वीडियो छावे तो बंदा ने और याद कर दियो ठीक सा मिला दूसरा वीडियो में